की कर मेरे गाडो अट फंस गयो तो आज क्यों हो कि हूँ कोई दूजे ही देश में गाडो चलावन जाती रहियो एनबट कंटेनर जोड़ियो एनबट जैकड़ा एकड़ा ऊंचा कारण गार्डन कर दियो रवन अट मने गाडे को तो सिस्टम ही समझ को आवे गाडो भी तो घड़ी दो ही लाइन में जान घड़ी की लाइन में जाए एक लाइन में गाडो ही को बेन अट थोड़ो मैप बंद हो गयो जो मैं टेक दी रोड माते बस मैप देखियो ठा पड़ियो रे ऊपर फरिया जानो एने तो लंबो लकड़ो बैग बळनी आवे हम करो तो करो के समझ नहीं आवे खासी चीज तो बटी खपियो बस मैं देखी थोड़ी साइड दे ना ट्रक वाला जाऊं दूं जेड एड ट्रक के लार ट्रक आवे हम करो तो करो के मेहनत की समझ नहीं आवे यार बस मैं गार्डन टेक यू ही दोई बस विचार करियो तू डायरेक्ट कुदा दो लकड़ कुदियो कौन बिची अड़ गयो बस भाई एक ही काम करियो वो करियो ओ एंते लाइक फॉलो करो कौन लाइक फॉलो करन जो